अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? कैसे हैं आप? और दोस्तों, मैं गया हुआ था बाज़ार में और जो हमारी रफ़्तार थी वो तकरीबन 40-45 थी। और दोस्तों, मैं जब गया हूँ ना बाज़ार में और मैंने जब इसकी ब्रेक अप्लाई की यकदम, तो इसकी ना ब्रेक ने काम ही नहीं किया। फिर क्योंकि मैंने वाई बी आर को डीज़ल वॉश करवाया हुआ था और फिर मुझे वो भी शक था कि जो डीज़ल है वो शायद इसकी ब्रेक्स के अंदर गया हुआ हो, जिसकी वजह से इसकी ब्रेक ने काम नहीं किया। और फिर वहाँ पर यामाहा का शोरूम था 4S कि हमारी जो ब्रेक है उसने काम नहीं किया। तो वो कहते हैं कि जो आपकी डिस्क ब्रेक है ना, कि ये आपकी अभी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, कि आप इसको न्यू लगवाएँ। और फिर अभी हम लोग चलते हैं कि जो हमारे डिस्क कैलिपर्स हैं, अगर वो इसके चेंज होने वाले हैं तो हम वो इसके चेंज करवाते हैं, या अगर इसकी वो डिस्क चेंज होने वाली है फिर हम इसकी वो लिहाजा चेंज करवा लेते हैं। और क्योंकि अभी जो हमारी बाइक है वो माशाल्लाह न्यू है, फिर मैं नहीं चाहता कि कोई भी चीज़ इसके अंदर पुरानी हम लगाएं, तो हम बिल्कुल चीज़ें न्यू ही इसके अंदर लगाएंगे। ये देखें आप कि डिस्क होती है बिल्कुल सीधी होती है, इसके ऊपर ये वाली लाइनें नहीं होती। अब आप देखें कि एक ये वाली लाइन है और एक इसकी ये वाली लाइन है, कि ये दोनों इसकी लाइंस हैं। और अगर मैं इसके न्यू डिस्क कैलिपर्स लगवाता हूँ फिर क्या होगा कि इन लाइंस की वजह से वो भी मेरे ख़राब हो जाएंगे। तो सबसे पहले जो ये वाली लाइंस हैं, अगर हम कोशिश करते हैं कि अगर ये वाली डिस्क हमारी साफ़ होती है, कि ये अगर लाइंस इसकी ख़त्म हो जाती हैं फिर तो काम हमारा ओके है। तो दोस्तों, ये भी हो सकता है कि अगर हम इसको बफ़ लगवाते हैं फिर तो ये ज़्यादा बारीक हो जाएगी और ऐसे ना हो कि सारा काम ही हमारा ख़राब हो जाए। तो मैं कोशिश करता हूँ कि हम डिस्क को ही न्यू लगवाते हैं और जो हमारे डिस्क कैलिपर्स हैं वो भी हम चेंज करवाते हैं। सबसे पहले डिस्क को हम नया लगवाएंगे और जो हमारे डिस्क कैलिपर्स हैं फिर वो हम न्यू लगवाते हैं। और मैं अगर आपको बताता चलूँ, क्योंकि आप तो हमसे पूछेंगे ना कि आपका ख़र्चा कितना आया, तो दोस्तों जो इसकी डिस्क की प्राइस है कोई वो तकरीबन 6-7 हज़ार रुपये है, और जो इसके डिस्क कैलिपर्स हैं उनकी प्राइस को तकरीबन 2,000 है। कि दोस्तों दरअसल ना ब्रेक्स के ऊपर हमारा फोकस कभी नहीं गया। 1 साल अभी इसको हो रहा है कि हमने ना ब्रेक्स के ऊपर कोई फोकस नहीं किया। हमारा पूरा फोकस था इंजन के ऊपर और ब्रेक्स के ऊपर हमने कोई फोकस नहीं किया, जिसकी वजह से हमारी उसने डिस्क ही ख़राब कर दिया, डिस्क कैलिपर्स नहीं। और क्योंकि दोस्तों जो इसके डिस्क कैलिपर्स होते हैं उनके ऊपर लगा हुआ होता है फाइबर के नीचे होते हैं लोया। तो वो जब लोया डिस्क के साथ लगता है फिर वो डिस्क को ही ख़त्म करना शुरू कर देता है। डिस्क ब्रेक का तो काम हम लोग करवा लेंगे, लेकिन जो मुझे ना इसकी एक चीज़ है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशान करती है। तो वो जब भी अगर आप रैप करवाते हैं ना, तो वो अगर आप उसको वॉश करवाते हैं पानी के प्रेशर के साथ, फिर वो रैप आपका ख़राब होना शुरू हो जाता है। तो मुझे ना काफ़ी ज़्यादा वो उसकी चीज़ ना एक परेशान करती है। कि अभी फिर हम क्या करते हैं कि जो हमने इसके सिलेंसर के ऊपर वो रैप, हमने सिलेंसर के ऊपर जो रैप करवाया है, फिर अभी हम उस रैप को रिमूव कर देंगे, क्योंकि वो रैप हमने बाइक्स को करवाया वॉश कोई 3-4 दफ़ा। तो वो जो पानी का प्रेशर होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, उसकी वजह से जो भी रैप होता है, एलिमिनेशन होती है, वो आपकी ख़राब होना शुरू हो जाती है। फिर अभी आए रैप इसका रिमूव करते हैं और फिर रैप रिमूव करने के बाद हम इसको बफ़ करवा दें। फाइनली दोस्तों हमने इसका रैप रिमूव कर दिया और ये देखें, ये इसका रैप है। चल दफ़ा। अच्छा, अभी हम क्या करेंगे कि इसको करवाएंगे बफ़। मैंने स्प्रे किया सिलेंसर के ऊपर और स्प्रे करवा के हमने इसके ऊपर करवा दिया रैप। तो अभी जब हमने इसका रैप रिमूव किया है तो वो जो हमने स्प्रे किया
और दोस्तों E14C स्प्रे का फार्मूला था, माशाल्लाह वो स्प्रे बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर उसको हवा लगती रहे तो। लेकिन अभी हम क्या करेंगे कि अभी हम इसको करवा देंगे बफ़, फिर ये सारा साफ़ सुथरा हो जाएगा। और अभी आए इसको भी हम करते हैं रिमूव। देखें ना दोस्तों कि ये ना यहाँ से भी ख़राब होना शुरू हो गया, देखें ये इधर से। चलें आए फिर इसको भी ना रिमूव कर देते हैं। यार बहुत सख्त है, लेकिन हम कोशिश करते हैं। यार बहुत ज़्यादा सख्त है, ये सख्त है काफ़ी ज़्यादा। पता नहीं कैसे इतना सख्त हो गया। हालांकि जब बाइक आपकी धूप में लगती है तो रैप कमज़ोर हो जाता है, और ये सख्त है काफ़ी ज़्यादा। ये देखें ऐसे। ये गया। ओके फाइनली दोस्तों सिलेंसर से हमने रैप को रिमूव कर दिया। और अभी हम क्या करेंगे कि अभी हम दोस्तों सिलेंसर को करवाते हैं बफ़ चलकर। और पहले मेरा दिल है कि पहले हम इसकी ब्रेक्स का काम करवाते हैं, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा अहम है। और ब्रेक्स के काम करवाने के बाद फिर हम सिलेंसर को बफ़ करवा देंगे। शेट ठोक दीजिए महाकाल का दबा कर लाकर शेट ठोक दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।